हाय फ्रेंड्स, तो आज मैं बना रही हूँ चिकन। ये 750 ग्राम चिकन है और इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और ये अदरक और ये लहसुन और मिर्च को कूट के रख लिया और वो धनिया की पत्ती है, इसे मैंने वॉश करके रख लिया है। अब इसमें हम अच्छे से फ्राई करके बनाएंगे। इसका एक्स्ट्रा पानी जो है उसमें देखिए देखिए, ये जब एकदम करारा हो जाएगा तब इसमें चिकन डालेंगे। अभी डालेंगे ना तो मीठा लगेगा, तो एकदम करारा करके भून लेंगे। देखिए अब ये अच्छे से भून चुका है, तेल हो गया है इसमें और प्याज भी अच्छे से गल चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और मिर्च। अब इसे हम थोड़ी देर और भूनेंगे। लहसुन देखिए, अब इसमें लहसुन, अदरक और मिर्च भून जाने के बाद इसमें डालेंगे मसाले। इसमें सारे मसाले हैं, धनिया, हल्दी, मिर्च। देखिए और लास्ट में ये भून जाने के बाद हम डालेंगे चिकन मसाला। अब इसमें मैंने सारे मसाले, अदरक, लहसुन, धनिया पत्ता छोड़कर सब कुछ रख दिया है। अब इसे मैं भूनूंगी करीब 15 मिनट, फिर हमारा चिकन रेडी हो जाएगा। देखिए ऑयल सेपरेट होने तक 15 मिनट भूनेंगे।